हेलो गाइज, स्वागत है आपका हैक माई टेक यूट्यूब चैनल में। तो आज किस वाले हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं बोया M1 माइक। ये देखिए, ये बोया M1 माइक है। ये मुझे कुछ 411 रुपये के आसपास पड़ा है। आज किस वाली वीडियो में हम इसका साउंड टेस्ट करेंगे और किस किस कंडीशन में काम करता है, इसकी कैपेबिलिटी और सारी चीज़ें हम इसके बारे में आज जानेंगे। तो जुड़े रहें आखिरी तक आज किस वाली वीडियो में। तो चलिए अब हम देख लेते हैं हमें इसमें क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले हमें इस तरह का एक बॉक्स मिलता है, ये देखिए। तो चलिए जल्दी से इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। देखिए, जिस तरह से में ओपन करने के बाद हमें इसमें मिलता है इस तरह का एक बॉक्स। ये देखिए, बोया M1 माइक इस पर लिखा हुआ है। ये जो साउंड रिकॉर्ड हो रही है ये भी बोया M1 माइक से रिकॉर्ड हो रही है। और इसे ओपन करने के बाद भी देखिए, इसके अंदर हमें दिखता है इस तरह का एक पाउच। और इसके अंदर देखिए ये कनेक्टर, इस पाउच के अंदर ये कनेक्टर आता है और एक सिलिका और एक सेल और एक माइक। ये माइक में आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये माइक है जो इसके साथ लगता है। इससे अभी साउंड रिकॉर्ड हो रही है। इसमें ये अडेप्टर है, इसमें यहाँ ये सेल डलता है। यहाँ लिखा हुआ है कहाँ पॉजिटिव और कहाँ नेगेटिव लगाना है, तो आपको इसे लगाने में कोई परेशानी नहीं होगी। और ये माइक है, देखिए ये इसका विंड फिल्टर, जिससे नॉइज़ भी ना आए और विंड की नॉइज़ भी ना आए। और ये इसका कंडेंसर माइक। कॉलर में लगाने के लिए एक क्लिप मिलती है। ये देखिए, क्लिप कॉलर में लगाने के लिए यहाँ भी एक क्लिप मिलती है। और इसका ये वायर है जो 20 फीट के अराउंड है और 3.5 mm जैक से ये कनेक्ट हो जाता है। और यहाँ एक स्विच मिलता है जिससे हम इसे कैमरा और स्मार्टफोन पर स्विच कर सकते हैं। जैसे ही मैं इसको कैमरा में स्विच करता हूँ तो स्मार्टफोन में रिकॉर्डिंग बंद हो जाती है। कैमरा में भी इसे हम यूज़ कर सकते हैं और स्मार्टफोन के साथ भी। तो इतना ही था बस आज की इस वाली वीडियो में। तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में